तो दोस्तों हम लोग लीमदहरा में पहुंच गए हैं और लीमदहरा में यहाँ वाटरफॉल भी है और शैल चित्र भी है। और यहाँ भी मैं पेमेंद्र भाई के साथ ही आया हूँ और यहाँ वाटरफॉल के साथ साथ हम लोग को शैल चित्र भी मिले हुए हैं। तो कुछ इस प्रकार से हैं, देखिए वाटरफॉल के नज़ारे आप देख रहे होंगे। ये देखिए यहाँ से दिखाई दे रहे होंगे ये, तो ये वाटरफॉल है, ये वाटरफॉल है देखिए। तो यहाँ से आपको दिखाते हैं यहाँ का ड्रोन शॉट और ये यहाँ का वाटरफॉल है। और जस्ट वाटरफॉल के जस्ट आप राइट साइड जब भी जाओगे तो यहाँ पर दोस्तों जैसा होगा तो एक शंकर जी का एक यहाँ पर एक ये भी है, शंकर जी बनाए हैं, यहाँ पर पूजा वगैरह की है, देखिए आप लोग यहाँ पर। और इसको कई नाम से पुकारा गया है इसको, लेकिन ये लीमदहरा वाटरफॉल में आता है ओरिजिनल नेम। और यहाँ से वाटरफॉल की इस तरह दिखाई दे रहा है। तो चलिए दोस्तों आपको लेकर चलते हैं अपना झरना के बीच में। चलिए तो आपको झरना दिखाने वाले हूँ और हो सके तो यहाँ ड्रोन शॉट आपको दिखाएंगे और ड्रोन शॉट दिखाने की कोशिश करते हैं। और ये कुछ इस तरह पानी आ रहा है दोस्तों देखिए, और वाटरफॉल का आवाज़ तो सुनाई दे रहा है। और ये देखिए यहाँ से वाटरफॉल कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है, तो वाटरफॉल है कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है दोस्तों देखिए। और बहुत ही प्यारा वाटरफॉल है। बारिश में ये जितना जगह दिख रहा है इतना, ये पूरा बारिश में बहुत ही परफेक्ट रहता है वाटरफॉल। जितना भी ये जगह दिखाई है खाली, इसमें पूरा वाटरफॉल है। तकरीबन 20 से 25 फीट है इस वाटरफॉल का। और ये देखते हैं ये, और यहाँ पर है देखिए ये वाटरफॉल को जिस तरह दिखाई दे रहे हैं, बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं, लीमदहरा का ड्रोन शॉट। तो चलिए आपको देखने आ गए हैं ड्रोन शॉट। ये देख रहे हो ये चींटियों के द्वारा बनाया जाता है, इतना प्यारा लग रहा है, इतना प्यारा से है। और हम दूसरा वाटरफॉल की ओर बढ़ रहे हैं। ये देखिए कुछ इस प्रकार से नज़ारे हैं यहाँ से। हम लोग बोले जा रहे हैं दोस्तों, जो कि दिखाई दे रहे देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं ये डिज़ाइन, ये जो दिख रहा है ये पूरा आदिमानव काल ज़माने के हैं, जो शैललिपि वगैरह जो भी है से यूज़ किया करते थे। और यहाँ पर एक बहुत बड़ी पहाड़ी है, देख रहे हो आप लोग, बहुत बड़ा पहाड़ है जिसमें कुछ बनाए गए हैं, आदिमानव के ज़माने का है ये। और चलिए और दिखाते हैं आपको। ये देख रहे हैं यहाँ पर ये सब बना हुआ है, ये देखिए कुछ इस तरह से बनाया गया है इसको। यहाँ पर ये देख रहे हैं आप लोग, इसमें कुछ चिन्ह बनाया गया है, ये बहुत आदिमानव के ज़माने के हैं। तो पानी का बोतल और ये देखिए पानी की बोतल यहाँ पर जल्दी जल्दी हाई कर लो। और यहाँ पर कुछ इस तरह से बनाया गया है, देखिए आप लोग, ये कुछ फायर टाइप के लग रहा है, कुछ बना हुआ है या घर टाइप के लग रहा है, ये बहुत ही पुरानी है। और यहाँ पर और दिखा रहे हैं दोस्तों, हम लोग को देख रहे हैं हमारे दीपक भाई उसको डाल रहे हैं ताकि दिख नहीं रहे तो। और इसमें बहुत सारी चीज़ें बने हुए हैं, और और दिखाते हैं, देखिए अब उभर रहा है पानी है बोतल में, पानी और ले आते हैं, पानी डालकर हम लोग इसको दिखा रहे हैं आप लोग को। देखिए बहुत सारे यहाँ पर शैल चित्र बना हुए हैं। और यहाँ ये देख रहे हैं हम लोग, यहाँ पर ये देखिए ये प्रचिन्ह है शैल चित्र का, यहाँ पर भी कुछ बना हुआ है। तो अभी पानी लाने गए हैं तो उसका दिखाएंगे आपको। ये देखिए यहाँ पर, और यहाँ पर नाम वगैरह लिख दिया है, इसका नाम हम नहीं लिखना चाहिए, इतना शैल चित्र वगैरह है तो। और इधर भी शायद हो सकते हैं, देखते हैं। तो मेरे को मकड़ी दिखा दोस्तों, बहुत ख़तरनाक वाला, आप लोग को दिख रहा होगा, क्यों दिख रहा है दिखाता हूँ।
जूम करके। तो यहाँ पर शैल चित्र भी पाए गए हैं झरना के जस्ट बगल में, आप लोग को दिखाते हैं। और एक इधर से ऐसे है कि किसी जगह में लगता है कि गुफा रहा होगा, तो यहाँ के लिए। और यहाँ पर एक जो बोलते हैं ना, जहाँ पर सांप वगैरह रहते हैं, जो भी है वो बना हुआ है। देखिए ये इतना है, जहाँ चींटी लोग बनाते हैं इसको, उसके बाद इसमें सांप आ जाते हैं रहने के लिए, ये कुछ इस प्रकार से। तो शाम होने की तैयार में है दोस्तों। चलो और दिखाते हैं यहाँ का शैल चित्र वगैरह मिलता है तो। और कुछ इस प्रकार से बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ, इसको उल्लेख नहीं किया जा सकता। हम लोग देख रहे हैं जितना यहाँ पर पानी मार के देख रहे हैं, जितना आप चित्र देख रहे हैं यहाँ पर, देखिए ये कुछ इस प्रकार से शैल चित्र है ये। और यहाँ पर एक घर जैसा है ये बहुत ही पुराने हैं। और चलिए आपको और भी दिखाते हैं यहाँ का चित्र। और यहाँ पर आकर यार आदमी लोग इसको गंदा करने लगे हैं। ये शैल चित्र बहुत ही पुराने हैं, इसको ऐसे नहीं करना चाहिए। तो चलिए और भी दिखाते हैं, चलिए। तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, यहाँ दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर शैल चित्र वगैरह। तो चलिए दोस्तों अब दिखाते हैं झरनों को। ऐसे आ रहा है पानी। एक और वाटरफॉल है तो लास्ट में, जब उधर से आप घूम कर आ जाओगे तो ये। और यहाँ से देखिए दोस्तों यार, इसको जिस प्रकार से दे रहे थे, देखिए इतना प्यारा सा वाटरफॉल है दिखाई हुआ। शाम हो चुका है दोस्तों, लेकिन आपको दिखाते हैं। और इधर से देखने के लिए इतना प्यारा सा लग रहा है। और ये वाटरफॉल तकरीबन 15 से 20 फीट है ओनली। और इतना लंबा एक झील टाइप के दिख रहे हैं, देखिए। और इतना प्यारा सा लग रहा है दोस्तों, आप देख सकते हो। और ये देखिए यहाँ से नदी आकर इतना दूर जाकर एक वाटरफॉल बनाती है वहाँ पर। और हम लोग का आज का एक मेरा रिकॉर्ड बन गया है। तकरीबन आज दोस्तों मैंने दोस्तों तकरीबन 12 से 13 घंटे में, सॉरी 12 घंटे में तकरीबन हम लोगों ने 7 वाटरफॉल आज क्लियर किए हैं। यहाँ का एक कोंडागांव ज़िले का 7 वाटरफॉल हमें है जो एक ही दिन में घूमे हैं। और आज का मेरा बहुत बेस्ट यहाँ एक्सपीरियंस रहा वाटरफॉलों का। बहुत प्यारी वाटरफॉल देखने को मिला। और बहुत सी चीज़ भी है जहाँ बहुत से शैल चित्र मिले और अच्छे फूल मिले, सब कुछ मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।